एक दिन एक किसान को खेत में एक अनोखी मुर्गी मिली। वह उसे घर ले आया और प्यार से खाना खिलाने लगा। अगले ही दिन सुबह मुर्गी ने एक चमचमाता सोने का अंडा दिया। किसान हैरान रह गया, फिर खुशी से झूम उठा। हर दिन मुर्गी एक सोने का अंडा देती और किसान धीरे धीरे अमीर होता गया। लेकिन उसने लालच नहीं किया, बस खुश होकर मुर्गी का ध्यान रखता रहा।